सुबह का समय तो ऐसे लगता है जैसे कि पैरों से दौड़ रहा हो। लगातार काम करते रहते हैं हम लोग सुबह उठने के बाद में और फिर पता ही नहीं चलता कि कब 12 बज जाते हैं। तो आज सुबह मैं उठी, उठने के बाद में सबसे पहले धरती माता को प्रणाम किया, फिर भगवान को प्रणाम किया और उसके बाद में मैं आ चुकी थी यहाँ पर झाड़ू लगाने के लिए। वैसे तो मैं झाड़ू लगाने की शुरुआत गैलरी से करती हूँ, लेकिन आज मैंने शुरुआत करी थी अपने जो मंदिर वाला कमरा है उससे। मंदिर वाले कमरे में झाड़ू लगाने के बाद फिर मैंने बाहर वाले कमरे में झाड़ू लगा दी थी और फिर बाकी सभी जगह झाड़ू लगा करके झाड़ू का काम हो चुका था अब ख़त्म। फिर मैंने चाय पी और चाय पीने के बाद मैं आ चुकी हूँ रूम में ये बेडशीट ठीक करने के लिए। वैसे तो सुबह उठने के बाद में रोज़ सबसे पहले बेड वगैरह ठीक करना चाहिए, लेकिन मेरी बेटी उस पर सोई होती है तो इसलिए मैं बेड ठीक नहीं करती हूँ, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी टच किया तो वो तुरंत से जाग जाएगी। एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे एक नए ब्लॉग में। तो अभी हो रहा है सुबह का टाइम और मैं नहा धो करके हो चुकी हूँ फ्री। मुझे जाना था आज अपनी दीदी के घर, तो हम अभी निकल के आ चुके हैं उनके यहाँ जाने के लिए। और आज है उनके यहाँ पर रुद्राभिषेक, क्योंकि गृह प्रवेश है, इसके उपलक्ष्य में रुद्राभिषेक की पूजा रखी गई है। तो हम लोग यहाँ पर पहुँच चुके थे और पहले मंदिर गए थे, मंदिर से वो कलश लेकर के आई थी यहाँ तक। और इसके बाद में जो बाहर पूजा होती है गेट पर वो भी हो चुकी है। तो मैं अभी अपनी बेटी को लेकर के अंदर आ गई थी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रो रही थी। बाहर ढोल बज रहे थे और ढोल की आवाज़ सुन करके वो बहुत तेज़ रोना स्टार्ट कर देती थी। और यहाँ पर मम्मी मौसी सभी लोग आ चुके हैं और इनके और भी जो रिलेटिव सभी लोग आने हैं वो लोग अभी आ रहे होंगे। तो अभी सुबह का टाइम है तो सभी लोग नहीं आ पाए हैं। हम लोग तो लोकल गए थे, जिस वजह से आ गए थे जल्दी से। यहाँ पर पूजा शुरू होने में थोड़ा समय है, तो इससे पहले सभी के लिए नाश्ता लगाया जा रहा था। सभी लोगों ने पहले नाश्ता किया और मैं नाश्ता करने के बाद मैं घर आ गई थी, क्योंकि मेरी बेटी वहाँ पर कर रही थी परेशान और वो पूजा में भी नहीं बैठने देती। तो हम लोग घर आ गए थे और घर पे आकर के मैंने उसको सुला दिया है और उसको सुला करके फिर मैं गई थी मार्केट, क्योंकि मुझे लेकर के आना था गिफ्ट। आज तो बारिश का भी अलग ही हाल है, थोड़ी देर होती है फिर बंद हो जाती है, फिर थोड़ी देर होती है फिर बंद हो जाती है। अगर तेज़ बारिश हो तो अच्छा लगता है, क्योंकि मौसम ठंडा हो जाता है, लेकिन ये जो थोड़ी थोड़ी देर पर होने वाली बारिश होती है ना, इससे मौसम तो ठंडा नहीं होता ज़्यादा, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है और बहुत उमस हो जाती है मौसम में, इससे बहुत दिक्कत होती है। हम लोग यहाँ गिफ्ट शॉप पे आए थे, हमने एक जगह और भी देखा तो हमें कुछ समझ नहीं आया, फिर यहाँ हमने फाइनली अपना गिफ्ट ले लिया है। तो अभी बस इसे हम पैक करा रहे हैं। पैक कराने के बाद में फिर हम आ गए थे वापस घर। जैसे ही हम लोग घर वापस आ पाए उसके 5 मिनट बाद तेज़ से बारिश होनी स्टार्ट हो गई थी। ये तो सही था कि रास्ते में बारिश नहीं हुई, क्योंकि हम बाइक से गए हुए थे फिर पूरा ही भीग जाते। पता नहीं कौन से वो लोग होते हैं जो जेंटल पेरेंटिंग कर लेते हैं। मेरा बच्चा तो जेंटल पेरेंटिंग लायक है ही नहीं। कभी ये ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगी, कभी जीने पर चढ़ जाएगी। खिलौनों से खेलना इसको नहीं आता, शांति से बैठना इसको नहीं आता। आप ही बताइए कि मैं जेंटल पेरेंटिंग करूँ तो करूँ कैसे। फिर देवी जी को यहाँ से हटाया, इनको हटाने के बाद मैं तैयार किया, मैं खुद भी तैयार हो गई थी। तो अभी हम आ चुके हैं दीदी के घर और इनके जो रिलेटिव्स आए हुए थे वो कुछ लोग तो चले गए थे खाना खाने के बाद में और कुछ लोग अभी यहाँ पर हैं। तो मैं तो दिन में नहीं आ पाई थी, मैं सुबह आई थी, उसके बाद में सीधा रात में ही आ पाई हूँ बच्चे की वजह से ही। आज शाम से बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी, इसलिए जो भी दूर के लोग थे वो सभी लोग जा चुके हैं। ये मेरी छोटी सी भतीजी है, जिस एज में हम लोग को सही से बैठना नहीं आता था उस एज में इन लोगों को अच्छे से पिक लेना भी आता है। तो आज के ब्लॉग को करते हैं यहीं पर समाप्त, मिलते हैं नए ब्लॉग के साथ में। बाय बाय।